अस्सलाम वालेकुम भाई। ये मेरे दोस्त ने एक छोटा सा एसी ला के लगाया है। बकौल मेरे दोस्त के कि बिजली बहुत कम खाता है और थाईलैंड की लॉट में से आया है। और बकौल मेरे दोस्त के कि ये एक सोलर प्लेट के ऊपर और छोटी बैटरी के ऊपर भी चल जाता है और कूलिंग तो कमाल कर रहा है। हायर कंपनी का 17 डिग्री सेल्सियस पे इस टाइम ये चल रहा है। ये इसके कंट्रोल्स छोटे कमरे के लिए नायाब और बेहतरीन चीज़ है।